सोफीज वर्ल्ड। सो आ चुका है हमारे घर पे ये सोफा प्यारा सा। ये सोफा आया है हमारे घर पे आई थिंक अराउंड 1 PM टुडे। अभी बज रहे हैं दोपहर के 3। सो 2 घंटे में क्या किया हमने, सोचा इसको अनपैक करने से पहले क्यों ना कुछ पेट पूजा कर लिया जाए ताकि हम एनर्जेटिक फील करें। सो हमने खाए लंच में पुलाव लेमन राइस जो इन्होंने आज बनाया था पहली बार, तो उसमें थोड़ा दाल जल गया बट दैट वाज गुड। फर्स्ट टाइम बनाया था लेमन राइस, तो ठीक है, मुझे एस्टिमेट नहीं हुआ तो थोड़ा उसमें जो चना दाल डालते हैं, बादाम काजू, थोड़ा सा ओवर कुक्ड हो गया, बट नेक्स्ट टाइम डेफिनेटली वैसा नहीं होगा। टेस्ट बहुत अच्छा था, बट इट वाज गुड। एंड उसके साथ था कुछ वेजीज, मशरूम के मिक्स्ड वेज एंड मशरूम का सब्जी, तो इतने सारे कुछ मिला के आज हम लोग का लंच हो गया। सब खावा के फिर हमने सोचा कि चलो क्यों ना स्टार्ट करा जाए अब अनपैकिंग का वीडियो। So let's go. Before unpacking this, हमारे पास Amazon से 2 और पैकेट्स यानी कि पैकेजेस पार्सल्स आए हुए हैं, तो इसको अनपैक करने के बाद हम उसको ओपन करेंगे। तो अभी बहुत सारी चीजें हैं, अभी पहले अनपैक करते सोफा को, फिर हम कॉफी टेबल को यहाँ सेट करेंगे और उसके बाद हम Amazon का पार्सल भी आपके सामने अनबॉक्स करेंगे। यस, एंड यहाँ पर रहेगा वो IKEA का कॉफी टेबल जो हमने फिक्स किया हुआ था, बट उसके अलावा वी नीड to have one carpet from the market that will check कि कौन सा कलर का carpet लेना है, कैसा अच्छा लगेगा, कितना साइज लेना है, right? All right, so let's start the unpacking. 1 2 3 4 Amazon का 2 प्रोडक्ट और ये रहा हमारा कॉफी टेबल। वाओ, मुझे अच्छा ही लग रहा है, इतना बड़ा भी नहीं है जो कि हम सोच रहे थे बहुत बड़ा है। Exactly. बहुत अच्छा है। वाओ, हमारे लिविंग रूम को कितना अच्छा दिखा रहा है। Let's play. आज मैं ऊपर करेंगे आपके सामने। I begin to बोलो। ओह, ये आ गया। ये छोटी छोटी चीजें मैं मंगवा रही हूँ मेरे किचन
कर रहा है उसके लुक के लिए भी, प्लस मेरे काम के लिए भी बहुत इजी हो रहा है। मैंने किचन जो रोल होता है, टिश्यू रोल, वो मैंने मंगवाया था, लेकिन वो रखने के लिए कोई जगह नहीं था, तो मैंने ये फिलहाल के लिए अमेजोन से मंगवाया। ये टेढ़ा है क्या? यस, थोड़ा तो लग रहा है। वाओ! तो ये टिश्यू को इसके अंदर डाल देने का, और कुछ नहीं। तो ये आ गई है मेरी सोने की पेटी, जिसमें मैं अपना तिजोरी पे सारा का सारा सोना ले जाया करूंगा। जी, तो मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। आपको बहुत एक्साइटमेंट हो रहा होगा कि ये बॉक्स क्या है। तो फिलहाल हमारे राजू बन गया जेंटलमैन। तो फिलहाल ये एक्चुअली Wow. हमारे घर पे घड़ियां बहुत ज्यादा हो गई है, सबसे ज्यादा तो इन्हीं का ही है, और वो ऐसे तैसे पड़े रहते हैं। और जब हम लोग को सोचना पड़ता है कि हाँ इस आउटफिट के साथ ये घड़ी पहनेंगे, तो वो समझ में नहीं आता, ढूंढना पड़ता है। तो मैंने ये देखा था अमेज़ॉन में, मैं सोची ये बहुत अच्छा चीज़ होगा, एक जगह पे दोनों का घड़ी रहेगा। तो ये हमने थोड़ा ज्यादा वाला ही मंगवाया। Wow. वाह! इसमें हमारे क्लासी। घड़ी रहेगा। तो यहाँ पर जो आप देख सकते हैं, इसमें कितना सेक्शन दिया, मतलब कितने घड़ी हम रख सकते हैं। हाँ। तो इसमें हम रख सकते हैं, आप देख सकते हो ऐसा दिखने में है, और इसमें हम रख सकते हैं, ये 6 करके एक रो में है, मतलब टोटल 18 सेक्शंस है। हम 18 घड़ी यहाँ पे रख सकते हैं, प्लस यहाँ पर भी हमें कंपार्टमेंट दिया हुआ है घड़ी रखने के लिए, जो कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसा लग रहा है जैसा कि ये स्क्वायर लिटिल का, सॉरी स्टुअर्ट लिटिल का पिलोज है। जी, स्टुअर्ट लिटिल का पिलोज। वैसे तो आज सुबह से हमारा डे बहुत